दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आज बकरियों में सर्दियों के मौसम में होने वाली बीमारियां के बारे में बताना जा रहा हूँ। आजकल हो क्या रहा है बकरियों में कि जैसे जैसे सर्दी का टेम्परेचर बढ़ रहा है, जैसे जैसे मौसम तब्दील हो रहा है, मौसम ठंडा हो रहा है, तो बकरियों में हो क्या रहा है कि उसका फीवर या तो हाई हो जा रहा है या तो लो हो जा रहा है, या फिर क्या हो रहा है कि उसको साथ में सर्दी हो रहा है, नाक से पानी निकल रहा है, आँख से पानी निकल रहा है। और दूसरी चीज़ क्या हो जा रहा है कि ज़्यादा ठंड लगने से बकरियों को पतला लूज मोशन होना चालू हो जाता है। और अगर सही टाइम पे उसका इलाज ना किया जाए तो फिर क्या होता है कि बकरी की मृत्यु हो जाती है, जो बकरी पालने वाले के लिए एक बहुत नुकसानदेह काम होता है। और ज़्यादातर बच्चे जो है सर्दी के मौसम में आप देखेंगे कि मर जाता है। तो उसके लिए मैं कुछ दवा है जिसे मैं बता रहा हूँ। अगर बकरी को बुखार अगर हो रहा है, नॉर्मल बुखार 102 103 होता है, 3 है तो ठीक है। अगर बकरी को बुखार हो रहा है, आपकी बकरियों को, तो हम ये दवा देते हैं मेलोनेक्स प्लस। बड़ी बकरी 3 ml, छोटी अगर रहेगी बच्चा है तो 1 ml देते हैं। और इसके साथ हम क्या करते हैं कि अगर साथ में सर्दी भी है तो इसके साथ हम ये चलाते हैं इंटरसेप्टा। ये क्या है, एक एंटीबायोटिक है। बड़ी बकरी में हम देते हैं पूरा डोज फुल, और छोटे बच्चे में आधा का डोज देते हैं। और इसका जो है 3 दिन का कोर्स करना है एंटीबायोटिक का साथ में। और और एक है ये देखिए 40 बीर बैग का, ये भी एक एंटीबायोटिक है, ये भी अच्छा है। या तो आप ये दोनों एक साथ दे सकते हैं, ये दोनों, ठीक है। और नहीं तो फिर ये दोनों आप साथ दे सकते हैं। कोई भी एंटीबायोटिक आप चला सकते हैं, लेकिन 3 दिन तक ही उसे चलाएंगे, ठीक है। दूसरा है कि छोटे बच्चे को बहुत परेशानी हो जा रही है, बहुत परेशानी। उसके लिए खांसी हो जा रहा है, सर्दी हो जा रहा है, उसके लिए है हमदर्द का जोशीना, जो 5 ml 3 दिन तक आप देते हैं। और ये देखिए बहुत अच्छा दवा है, खांसी सर्दी का हर्बल इलाज है। तो छोटे बच्चे और बड़े को 10 ml दे सकते हैं, आयुर्वेदिक है और बहुत अच्छा है। दूसरा है कि सर्दी बुखार जब आता है, ठंडा लग जाता है तो लूज मोशन हो जाता है। तो उसके लिए आप वेटाफ्लॉक्स TZ यूज़ कीजिए। ये एक पूरी गोली है, इसको क्या करना है कि 3 टुकड़े में कर लेना है, एक एक टुकड़ा देना है बड़े जानवर को, और बच्चे को छोटा देना है। दूसरा चीज़ है कि हम लोग बकरी पालते हैं लेकिन टाइम से डिवार्मिंग नहीं करते हैं। हर 3 महीने पे कम से कम डिवार्मिंग करना चाहिए। और ये अल्बोमर है, इसके द्वारा डिवार्मिंग करना चाहिए। इससे क्या फ़ायदा होता है कि बकरियों के पेट में जो कीड़ा होता है वो ख़त्म हो जाता है और बकरियां मोटी ताज़ी हो जाती है। दूसरी दवा है, ये है, इसका क्या काम है कि जब बकरी बीमार हो जाती है तो उसे खाना पीना अच्छा नहीं लगता है, तो उसके लिए ये है फूड सप्लीमेंट है, इसको भी आप दे सकते हैं। और इससे आपको क्या होगा कि अच्छे तरीके से 20 ml डेली आप दे सकते हैं बकरी को। और इससे है कि वो खाना पीना अच्छे से चालू कर देगी और बॉडी भी बन जाएगा। दूसरी बात है कि बकरियों में बीमारी आती क्यों है। बीमारी का कारण है कैल्शियम की कमी। तो उसके लिए आपको क्या है, ये देखिए बीर बैग का ऑस्टोबेट है,
और ये है बाईमेरल, इसको साथ में मिक्स करके दिया जाता है। 5 ml रोज़ दें तो बकरी जो है स्वस्थ रहेगी, अच्छी रहेगी, कोई बीमारी नहीं आएगा। ये सब बातों का ख्याल रखेंगे तो आपका नुकसान होने से बच जाएगा। और कभी कभी बकरियों को जख्म हो जाता है, उसके लिए ये है टॉपिक्योर जेल है, बहुत बढ़िया है। अभी क्या होता है कि जब आप देखेंगे कि सर्दी निमोनिया होता है बकरियों को, तो उसका मुंह पक जाता है पूरा अंदर से, तो उसके लिए ये बहुत काम करता है, बहुत काम करता है। इसको पूरा अंदर मुंह में आप अच्छे से लगा दीजिए, साइड में लगा दीजिए, जीभ के नीचे लगा दीजिए, दिन भर में 2 बार अप्लाई कर दीजिए। लेकिन इसके साथ अप्लाई करने से पहले आपको क्या करना है कि मैं बता रहा हूँ आपको ये करना है कि ग्लिसरीन लेना है और उसमें टिंचर आयोडीन मिला के पहले पूरे अच्छे से उसके मुंह को सफाई कर देना है। उसके बाद फिर ये टॉपिक्योर जेल को लगा देना है। तो दोस्तों जो ज़रूरी दवा है वो आपको फॉर्म पे रखना है, अगर आप नहीं रखेंगे तो आपको नुकसान हो जाएगा। कम से कम इतना दवा तो आपको इतनी टाइम फॉर्म पे रखना है। मेलोनेक्स प्लस, फोर्टिवीर या इंटासेम, एक एंटीबायोटिक, और ये 3 दवा तो आपको एनी टाइम रखना है। या तो ये दोनों रखिए, मेलोनेक्स और फोर्टिवीर, या फिर ये दोनों रखिए।